गोलू एक प्यारा सा लड़का जो हमेशा मुस्कुराता रहता था, और मीठू एक छोटी सी तोता जो बोलना भी सीख चुका था। एक दिन गोलू और मीठू खेत के पास खेल रहे थे। अचानक मीठू ने जोर से बोला, गोलू देखो, चमकते हुए रंगीन फूल। गोलू ने देखा तो सच में एक चमकदार बिल्कुल अलग सा फूल हवा में हिल रहा था। दोनों उस फूल के पास गए। जैसे ही गोलू ने उसे छुआ, एक हल्की सी रोशनी चमकी और फूल ने मीठू को हैप्पी मीठू डे बोल दिया। मीठू खुश होकर बोल पड़ा, गोलू ये फूल मैजिकल है। फूल ने उन्हें एक छोटा सा सरप्राइज दिया, एक छोटा सा रंग बिरंगा पतंग जिसमें लिखा था, दोस्ती सबसे बड़ा जादू है। गोलू और मीठू मुस्कुराकर पतंग उड़ाने लगे। आसमान ने जैसे उनकी दोस्ती का जश्न मना लिया। और इस तरह गोलू और मीठू ने सीखा कि जब दोस्त साथ हो, हर दिन मैजिकल हो सकता है।